ओए आज हम कहाँ हैं? भाई हम गुलमार्ग में आए हैं ड्रंक वाटरफॉल देखने। भाई ड्रंक वाटरफॉल, भाई यहाँ कितनी बर्फ है ना। आजा भाई आगे चलते हैं, आगे से बहुत बढ़िया व्यू आएगा। आजा भाई, मैं तो ऊपर खड़ा हो गया, तू भी आजा। भाई यहाँ पे तो बहुत ठंडी ठंडी हवा चल रही है। भाई पानी देख कितनी ऊपर से आ रहा है। तू एक मेरी फोटो खींच दे। ओ ना भाई, तू पहले मेरी फोटो खींच, ये ले इससे खींच दे। चल ठीक है, मैं खींचता हूँ। ठीक है ये ले भाई खींच दी, अब तू मेरी भी खींच दे। हाँ चल ऊपर आ, मैं तेरी खींचता हूँ। ये ले भाई खींच दी फोटो। ला भाई मेरी फोटो दिखा। हाँ हाँ ये देख। ओ भाई कितनी मस्त फोटो आई है मेरी। हाँ मैं मेरी देखता हूँ। हैं? ये क्या फोटो ली है? अबे ओ भाई प्लीज माफ कर दे, अगली बार अच्छी खींच दूंगा। तेरे को तो मैं छोड़ूंगा नहीं।